दोस्तों, कुरान मजीद की सूरतें और आप उन्हें किन मकासद के लिए पढ़ सकते हैं, इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश करूंगा। अगर आपने कर्ज बहुत ले रखा है और आप परेशान हैं कि इसकी अदायगी कैसे होगी, कोई सबब नहीं लग रहा, तो आप सूरह तकासुर को 300 मरतबा पढ़िए। इंशाल्लाह ताला आपका कर्ज जल्द अदा हो जाएगा। और दोस्तों, हर जुम्मे के दिन अपने वालिदैन की कब्र पर जाकर अगर आप सूरह यासीन की तिलावत करते हैं तो सूरह यासीन में जितने हरूफ हैं उनकी तादाद के बराबर आपके माँ बाप के गुनाहों को बख्श दिया जाएगा। और अगर आप अपने घर में खैर व बरकत के लिए कुछ पढ़ना चाहते हैं तो सूरह हुजरात की तिलावत करें। इंशाल्लाह ताला आपके घर में खैर व बरकत होगी। और दोस्तों, सूरह अलम नशरा जिस